नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे अपने YouTube चैनल हैरी भाई SWT में। साथियों, आज मैं आपको इंदौर के सबसे बड़े चिड़ियाघर में घुमाने के लिए लेकर आया हूँ। तो साथियों, आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें और चिड़ियाघर का आनंद लें। यहाँ आपको हर वो जानवर दिखाया जाएगा जिसको आपने टीवी या फुटेज में देखा है। तो साथियों, बने रहें मेरी वीडियो में अंत तक। और हाँ, अगर आपको चिड़ियाघर अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये है मेरी टिकट, इसके ज़रिए से मैं अंदर एंटर होऊंगा। इसमें देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा आपको देखने को मिल रहा है। वाटर पार्क, यहाँ से हम अंदर एंटर करेंगे। काफ़ी भीड़ है, सुबह का टाइम है। ये हमने टिकट स्कैन करा रखी। अब हम अंदर चलते हैं। साथियों, आप वीडियो में अंत तक बने रहें।